السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. حضرات آج کا یہ پروگرام جو جمعیت اہل حدیث کرناٹک و گووا کی زیر اہتمام منعقد ہوا ہے اپنی نوعیت کا ایک منفرد اجلاس ہے. آج 15 اگست کا دن ہے اور آج سارا ملک ان شہیدوں کو یاد کر رہا ہے جن کی قربانیوں کے صدقے اس ملک کو انگریز کی غلامی سے آزادی نصیب ہوئی. آج کا جو ہمارا پروگرام منعقد کیا گیا اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد یہ ہے کہ ہم ہندوستان کی آزادی کے حوالے سے ان مجاہدین اور ان شہیدوں کی قربانیوں کو یاد دلانا چاہتے ہیں جن کو ہمارا ملک اور ہمارے ملک کی عوام فراموش کرتی جا رہی بھلا دی جا رہی ہے. 15 اگست کی تاریخ ہر سال آتی ہے اور مجاہدین آزادی کو کے نام عقیدت کے پھول سب برساتے ہیں مگر مسئلہ یہ ہے کہ مجاہدین میں کتنے ایسے مجاہدین آزادی ہیں جنہیں ہمارے ملک نے ہمارے ملک کی تاریخ نے اور ہمارے ملک کی عوام نے آمدن کہو یا انجانے میں طور پر کہو انہوں نے بھلا رکھا ہے. آج ہمارے پروگرام کا مقصد یہ ہے کہ ہندوستان کی آزادی میں جن مجاہدین نے قربانیاں دیں اور جنہیں آج بھلایا جا رہا ہے فراموش کیا جا رہا ہے ان مجاہدین کی قربانیوں کے تذکرے کو پھر سے زندہ کریں. میری مراد عموماً مسلمان, ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کا جو رول رہا اور مسلمانوں میں خصوصیت کے ساتھ جماعت اہل حدیث کا جو رول رہا. حضرات, جماعت اہل حدیث کی خصوصیت جنگ آزادی میں یہ ہے کہ اس جماعت نے اور اہل حدیثوں نے ہندوستان کی آزادی میں من حیث الجماعت اپنا کردار ادا کیا. چند افراد کی بات نہیں, چند علماء کی بات نہیں, بلکہ جماعت اہل حدیث نے من حیث الجماعت, اور من حیث الجماعت کا مطلب یہ ہے اس جماعت کے علماء, اس جماعت کی عوام, اس جماعت کے رہنما, اس جماعت کے قائدین, یہ جماعت, اس جماعت کے بچے بچے نے ہندوستان کی آزادی کے سلسلے میں جو تگدو کی ہے اور من حیث الجماعت جو کردار ادا کیا ہے آج اس کردار کو فراموش کیا جا رہا ہے. اس پروگرام کو مسجدوں کے اندر بھی رکھا جا سکتا تھا لیکن اس پروگرام کو کھلے عام رکھنے کا مقصد یہی ہے, ہم ہمارے اسلاف کی ان قربانیوں کو یاد دلانا چاہتے ہیں اور لوگوں کے گوشے گزار کرنا چاہتے ہیں جن اسلاف کی قربانیوں کو کوئی شخص چاہ کر بھی بھلا نہیں سکتا ہے. حضرات, ہندوستان میں اسلام کی تاریخ بہت قدیم ہے. ہندوستان میں اسلام اتنا ہی قدیم ہے جتنا کہ عرب میں قدیم ہے, اس لیے کہ ہندوستان میں اسلام پہلی صدی ہجری میں آ چکا. 1400 سالہ تاریخ, 1450 سال اسلام پر گزر چکے ہیں تو اتنی ہی مدت ہندوستان میں اسلام پہ بھی گزر چکی ہے. پہلی صدی ہجری میں اسلام آ چکا. ہاں, البتہ اتنی بات ہے کہ اسلام دو طرح کا اسلام انڈیا میں آیا. ایک خالص اسلام جو عرب تاجروں کے ذریعے سے آیا. عرب تاجر جو تجارت کی غرض سے پہلے سے ہندوستان آیا کرتے تھے, مسلمان ہو گئے. مسلمان ہو کر جب انہوں نے تجارت کی تو ان کی تجارت میں یہاں کی عوام نے, یہاں کے ہندوؤں نے واضح فرق دیکھا
اسلام سے پہلے ان کے معاملات اور اسلام کے بعد ان کے معاملات, اسلام کے بعد ان کے اندر جو دیانتداری آئی, سچائی آئی, امانتداری آئی اور اخلاق جو ان کے بلند ہوئے, اس کو دیکھ کر یہاں کی عوام, خصوصاً جنوبی ہندوستان میں جو اسلام آیا انہی عرب تاجروں کے ذریعے سے آیا, اور عرب تاجروں کے ذریعے سے آیا ہوا اسلام خالص اسلام تھا, اوریجنل اسلام تھا, کتاب و سنت کا اسلام تھا جو کہ اہل الحدیث کی دعوت ہے, کتاب و سنت کا اسلام. اور ایک اسلام وہ ہے جو یہاں آیا جو حکمرانوں کے راستے سے آیا, بادشاہوں کے راستے سے آیا, حملہ آوروں کے راستے سے آیا. یہ اسلام, اس میں ملاوٹ تھی, اس میں آمیزش تھی, شرک کی ملاوٹ, بدعت کی ملاوٹ, خرافات کی ملاوٹ, تصوف کی ملاوٹ, سمجھ رہے ہیں, یونانی فلسفوں کی ملاوٹ, منطق کی ملاوٹ. ہم جس اسلام کی بات کر رہے ہیں کہ ہندوستان میں اسلام کی تاریخ 1400 سالہ تاریخ یہ ملک رکھتا ہے اسلام کے حوالے سے, یہ خالص اسلام جو کہ عرب تاجروں کے ذریعے سے یہاں آیا تھا. حضرات, 1400 سال سے اسلام یہاں موجود ہے, مسلمان 1400 سال سے ہندوستان میں موجود ہے, اور موجود ہیں تو ایسے نہیں کہ موجود ہیں, بلکہ ہندوستان کو مسلمانوں نے بہت کچھ عطا کیا ہے. ہندوستان کی تعمیر میں پچھلے 1400 سالہ تاریخ میں مسلمانوں کا ناقابل فراموش کردار ہے. ہندوستان کی تعمیر میں مسلمانوں کے رول کو کوئی بھلا نہیں سکتا, فراموش نہیں کر سکتا. ہم مسلمانوں نے, ہمارے آبا و اجداد نے, چاہے وہ حکمران کا ہو, بادشاہ کا ہو, جو بھی کا ہو, اس ملک کو ہم مسلمانوں نے بہت کچھ دیا ہے. آج جس تاج محل پہ یہ ملک فخر کرتا ہے وہ تاج محل ہمارا دیا ہوا ہے, جس لال قلعے پہ یہ ملک فخر کرتا ہے وہ لال قلعہ ہمارا دیا ہوا ہے, جس قطب مینار پہ یہ ملک فخر کرتا ہے وہ قطب مینار ہمارا دیا ہوا ہے. یہ تو خیر مادی نعمتیں, اسلام کی شکل میں, اسلام کی شکل میں جو مساوات کی تعلیم, مساوات کی نعمت یہاں کی عوام کو ملی. آپ کو معلوم ہے ہندوستان میں طبقاتی نظام ہے, اونچ نیچ کا نظام ہے. یہاں کے برہمن, یہاں کے ایس سی ایس ٹی کے لوگوں پر ہمیشہ سے ایسے ستم ڈھاتے آئے ہیں, ظلم کرتے آئے ہیں. کیا مجال کہ کوئی ایس سی ایس ٹی کا ہندو کسی برہمن کو چھو لے, کیا مجال کہ کوئی ایس سی ایس ٹی کا ہندو وید کو چھو لے, کیا مجال کہ کوئی ایس سی ایس ٹی کا ہندو برہمنوں کے کسی مندر میں چلا جائے. یہاں اسلام کے آنے سے پہلے بڑا ظلم ہو رہا تھا, اونچے طبقات اونچی ذاتیں نچلے طبقات پر, نچلی ذاتوں پہ ستم ڈھا رہے تھے. اسلام نے آ کر یہاں کی عوام کو یہ سبق پڑھایا, یہ پیغام دیا, یہ میسج دیا کہ الناس کلہم من آدم, کہ سارے لوگ آدم کی اولاد ہیں اور آدم مٹی سے بنے ہیں. لا فضل للعربین علی عجمی ولا للعجمین علی عربی, کسی عربی کو عجمی پہ فضیلت نہیں, کسی عجمی کو عربی پہ فضیلت نہیں. فضیلت کا کوئی معیار ہے اگر؟ نسب نہیں, خاندان نہیں, حسب نہیں, دولت نہیں. فضیلت کا معیار ہے تو دلوں میں پایا جانے والا تقویٰ. اللہ کی قسم ہم کہا کے کہتے ہیں, اسلام نے ہندوستان کو کیا دیا, مسلمانوں نے ہندوستان کو کیا دیا, یہ بہت بڑی اسلام کی شکل میں صحیح عقیدے کے ساتھ ساتھ یہاں کے ہندو یا سی ایس پی کے, آپ کو معلوم ہے سی ایس پی کے ہندو 70% سے زائد انڈیا میں, 70% سے زائد انڈیا میں. یہ جو غلامی کی زندگی گزار رہے تھے, برہمنوں نے انہیں غلام بنا رکھا تھا. ایس سی ایس ٹی کے اس غلامی کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے طبقے کو کس نے نجات دلائی؟ مسلمانوں نے نجات دلائی, اسلام نے نجات دلائی. یہ بہت بڑا پرائز ہے, بہت بڑا انعام ہے جو اسلام اور مسلمانوں نے, کتاب و سنت کے اسلام نے جو یہاں کی عوام کو دیا ہے. بہرحال یہ الگ ٹاپک ہے کہ اسلام نے یہاں کے ہندوؤں کو, یہاں کی عوام کو, اس ملک کو کیا دیا. میں بس بطور تمہیج کچھ باتیں. بھائیو, یہ پروگرام اصل ہمارا مقصد ہے آزادی, آزادی کے حوالے سے. آج سے 150 سال قبل جب ایسٹ انڈیا کمپنی کے حوالے سے انگریز نے اس ملک میں قدم رکھا اور انگریز نے اپنا اثر و رسوخ بڑھانا شروع کیا, اور دھیرے دھیرے یہاں کی تہذیب, یہاں کا کلچر, یہاں کا کی معیشت, سب کچھ انگریز کے قبضے میں آتی گئی, اور ایک طرح سے یہ ملک انگریز کا غلام بن چکا. تو انگریز کی اس غلامی کے خلاف سب سے پہلے عالم بغاوت بلند کرنے والوں میں مسلمان تھے, اور مسلمانوں میں سب سے پہلے اہل حدیث علماء کرام تھے. حضرات, انگریز کو مسلمانوں نے, اہل حدیث علماء کرام نے دو ناحیوں سے اپنا دشمن سمجھا.
अंग्रेज यहाँ के हिंदुओं के लिए दुश्मन था एक नाई से, मगर मुसलमानों के लिए वो दुश्मन था दो नाइयों से। यहाँ अंग्रेज यहाँ के हिंदुओं का दुश्मन था बस सियासी नाई से, मुसलमानों के लिए अंग्रेज हमारा दुश्मन था सियासी नाहिये से, पहले मजहबी नाहिये से। क्यों? इसे कि अंग्रेज तिजारत के रास्ते से दाखिल हुआ और बरतानिया से, इंग्लैंड से बड़े बड़े पोप बुलाए जाते थे और यहाँ बाकायदा तौर पर मुल्की सतह पर पूरे मुसलमानों के अकायद को बदलने की कोशिश की गई और तारीख बता दिए कितने मुसलमान है जो मुर्तद हो रहे थे, इस्लाम को छोड़कर क्रिश्चियन बन रहे थे। अंग्रेज हमारा पहला मजहबी दुश्मन था, सियासी दुश्मन से पहले मजहबी दुश्मन। हमारे ईमान के लिए चैलेंज, हमारे अकीदे के लिए चैलेंज, हमारे दीन के लिए चैलेंज, हमारे मजहब के लिए चैलेंज। इसलिए वो मुसलमान उलमा ने, खुसूसन अहले हदीस उलमा ने इन अंग्रेजों से, इनके जो पोप और पादरी थे, इनसे मुनाजरों का एक सिलसिला शुरू किया। कौन भूल सकता है, कौन फरामोश कर सकता है मुनाजिरे इस्लाम सरखैल जमात अहले हदीस हजरत मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी रहमतुल्लाह अलैह को कौन भूल सकता है, जिन्होंने एक तरफ आर्या समाज के लीडरों को और दूसरी तरफ अंग्रेजों के पोप और पादरियों को सुभान अल्लाह मुनाजरात के मैदान में इस बुरी तरह से लदाड़ा कि सनाउल्लाह का नाम सुन के उनकी नींदें हराम हो जाती थी। हजरात, तो मजहबी दुश्मन सबसे पहले अंग्रेज हमारा, और मजहबी दुश्मन के साथ साथ अंग्रेज हमारा सियासी दुश्मन। सियासी दुश्मन कैसे? अंग्रेज मुसलमानों का सियासी दुश्मन कैसे? सियासी दुश्मन ऐसे, ये मुल्क हमारा है, ये जमीन हमारी है, ये सरजमीन हमारी है, ये वो मुल्क है जिस पर हमने 850 साल हुकूमत की है और हमारी सरजमीन पे अंग्रेज कब्जा कर रहा है, हमारी सरजमीन पे, हमारे मुल्क पे अंग्रेज कब्जा कर रहा है। मुसलमानों ने और उलमाए अहले हदीस ने, खासकर हदीस रसूल ने उन्हें सबक पढ़ाया। क्या सबक? हदीस रसूल का पढ़ाया हुआ सबक याद रखो। हदीस रसूल कहती है किसी की जमीन पे कोई नाहक कब्जा करे और वो अपनी जमीन को बचाते बचाते मर जाए, शहीद है। किसी की जान पे नाहक हमला हो, वो अपनी जान बचाने की जुस्तजू करते करते मर जाए, शहीद है। किसी की इज्जत आबरू पे हमला हो, वो अपनी इज्जत आबरू का दिफा करते हुए मर जाए, शहीद है। मुसलमानों के सामने यही सूरत हाल थी, यही मंजर था। अंग्रेज हमारी जमीन पे कब्जा कर रहा था, हमारे मुल्क पे कब्जा कर रहा था, हमारे शहरों पे कब्जा कर रहा था, हमारी जानों के लिए खतरा बना हुआ था, हमारी इज्जत और आबरू के लिए खतरा बना हुआ था। ये देखकर उलमाए अहले हदीस ने अल्लाहु अकबर आजादी का नारा बुलंद किया और सुभान अल्लाह ये आजादी हासिल हुई। लेकिन याद रखना, ये आजादी ऐसी ही सस्ती कीमत हासिल नहीं हो गई। इस आजादी के लिए हम मुसलमानों को बहुत महंगी कीमत चुकानी। मैं दो पैराग्राफ लिख के लाया हूं, पहले पढ़ता हूं। पैराग्राफ तो बहुत है हिंदुस्तान की आजादी के हवाले से। आईनी शाहिदीन दिल्ली में और अंग्रेजों ने जो सितम ढाए हैं और आईनी शाहिदीन जिन्होंने आंखों देखे मनाजिर लिखे हैं, उनके दो पैराग्राफ मैं पढ़ता हूं और उसके बाद बताता हूं कि अहले हदीस उलमा ने कैसा किरदार अदा किया इस जुल्म से नजात दिलाने में। टॉमसन बहुत मशहूर मुअर्रिख है और उसने हिंदुस्तान की आजादी के हवाले से बहुत कुछ लिखा है। टॉमसन किसी मुसन्निफ की तहरीर का हवाला देकर लिखता है। जिस मुसन्निफ ने टॉमसन से बयान किया और टॉमसन जो लिखता है, क्या लिखता है दिल्ली के हवाले से, दिल्ली में ये मंजर उसने देखा था, वो लिखता है अब हम शहर में नहीं जाते, शहर से मुराद दिल्ली, अब हम शहर में नहीं जाते इसलिए कि कल एक ऐसा दर्दनाक नजारा देखा है जिससे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए, जिससे जिस्म के रोंगटे खड़े हो गए। वो नजारा ये कि रास्ते में हमने 14 औरतों की लाशों को शालों में लिपटे हुए बाजार में पड़े हुए पाया। 14 औरतों की लाशों को शालों में लिपटे हुए बाजार में पड़े हुए पाया। किन इन औरतों को किसने कत्ल किया था? इन औरतों के सर खुद उनके शोहरों ने काटे थे, इन औरतों के सर खुद उनके शोहरों ने काटे थे। किस लिए? दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि गीरत में आकर शोहरों ने खुद उनके गले काटे ताकि अंग्रेज सिपाही इनकी इस्मत दरी ना करें। अंग्रेज
मुसलमान उन औरतों की इज्जत और आबरू पे हमला करते थे और मुसलमानों के पास दिफा करने का कोई रास्ता न था, तो ऐसा हुआ कि शौहरों ने खुद अपने हाथों अपनी बीवियों का मर्डर कर दिया कि हमारी नजरों के सामने हमारी बीवियों की इज्जत ना लूटी जाए। और उसके बाद दरियाफ्त करने पर मालूम हुआ कि गीरत में आकर शौहरों ने खुद उनके गले काटे ताकि अंग्रेजी सिपाही उनकी इसमत दरी ना करें, और खुद भी खंजर मार मार कर उनके पास गिर गए। पहले तो अपनी बीवियों को शहीद किया इज्जत आबरू बचाने के लिए, और बीवियों के बाजू खुद खंजर मार के गिर गए। ऐसे मंजर जो है यहाँ दिल्ली ने देखे, इस नीले आकाश ने देखे। और एक दूसरा मुसन्निफ लॉर्ड रॉबर्ट्स, अंग्रेज मुसन्निफ है, लॉर्ड रॉबर्ट्स अपना नजारा लिखता है, उसने देखा है, क्या लिखता है, हम सुबह को लाहौरी दरवाजे से चांदनी चौक में गए, हम सुबह को लाहौरी दरवाजे से चांदनी चौक में गए तो हमको शहर हकीकत में मुर्दों का शहर नजर आता था, दिखाई देता था, कोई आवाज हमारे घोड़ों की टापों के सिवा सुनाई ना देती थी, हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा, कोई जिंदा आदमी हमें नजर न आया, हर तरफ मुर्दों का बिछोना बिछा हुआ था, हर तरफ मुर्दों का बिछोना बिछा हुआ था जिनमें बाज हालते नजा व जान कुनी में मुब्तला थे। हम चल रहे थे तो बहुत आहिस्ता आहिस्ता बात कर रहे थे, खौफ था कि हमारी आवाज से मुर्दे ना चौंक पड़े, और इस बात के देखने से कि एक तरफ मुर्दों की लाशों को कुत्ते खा रहे हैं, एक तरफ मुर्दों की लाशों को कुत्ते खा रहे हैं और दूसरी तरफ लाशों के पास गिद्ध जमा है, गिद्ध जो बड़े बड़े चील है, दूसरी तरफ लाशों के आसपास गिद्ध जमा है जो उनके गोश्त को नोच नोच कर मजे से खा रहे हैं, और हमारी आमद की आवाज से उड़ उड़ कर थोड़े फासले पर जा बैठते हैं। हमको बड़ी इबरत होती थी, हमारा दिल बड़ा रंजूर होता था, बहुत से मुर्दे ऐसे पड़े थे गोया वो जिंदा हैं, जैसे हमको उनके देखने से डर लगता था वैसे ही हमारे घोड़े उनको देखकर बिदकते और हिनहिनाते थे, लाशों को देखकर हमारे घोड़े बिदकते और हिनहिनाते थे। मुर्दों की लाशें सड़ी पड़ी थी और उनके ताफुन से हवा में बीमार करने वाली बदबू उठ रही थी, फैल रही थी। हजरात, अगर आप हिंदुस्तान की आजादी की तारीख पढ़ेंगे ऐसे दसियों नहीं सैकड़ों नजारे आपको मिलेंगे, सैकड़ों शहादतें, मैंने बस दो शहादतें आपके सामने बताना। यह हिंदुस्तान की आजादी के लिए बहुत सारी कुर्बानियां मुसलमानों ने दी। हम ये बताना चाहते हैं जमात अहलेदीज ने मिन हैसुल जमात क्या कुर्बानी दी। आपने को बहुत सारी बातें पिछली तकरीर में सुनी है, मैं उन्हीं बातों के आपका इरादा करते हुए कुछ हकायक आपके जहन नशीन करना चाहता हूं। सबसे पहले अंग्रेज से जो पहली बगावत हुई 1857-1850 बरसात, आपको मालूम है 1850 बरसात की जंग आजादी में तहरीके शहीदैन का बड़ा किरदार है। सैयद अहमद शहीद और उनके साथ सैयद इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अली जो थे, सैयद इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अली तहरीके शहीद हैं जो 1831 में खत्म हो गई, और सिखों से उसने जो जिहाद किया था, तहरीके शहीदैन ने मुजाहिदीन को और अहलेदीस उलमा को जिहाद की जो ट्रेनिंग दी थी, तो 1857 में जब बगावत हुई तो यही ट्रेनिंग काम आई। और इस बगावत की तारीख बताती है कि सबसे आगे आगे उलमा अहलेदीस थे। और आप तारीख पढ़ो 1857 की आजादी, जंग आजादी में बगावत में एक नाम बहुत नुमाया नजर आता है, फौजी जर्नेल था जनरल बख्त खान, उसका नाम है, हिंदुस्तान की तारीख की तमाम किताबों में यह नाम मौजूद है, जनरल बख्त खान, जिसने 1857 की बगावत को मुनज्जम किया था और जिसने मुनज्जम तरीके से अंग्रेजों के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया था। मुअर्रिखीन लिखते हैं कि जनरल बख्त खान मसलकन अहलेदीस था, जनरल बख्त खान मसलकन अहलेदीस था जिसने 1857 की जंग आजादी को मुनज्जम किया था। आपने मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह का तज़किरा सुना, मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह जो हिंदुस्तान में इल्मे हदीस के सुभान अल्लाह उस्ताद फन थे, हिंदुस्तान में इल्मे हदीस को फैलाने में इन्होंने नुमाया किरदार अदा किया। अंग्रेज दिल्ली के मदारिस पे हमला करता था, मदरसों से उलमा को उठाता था, तो लिहाजा अंग्रेज के हमले की जद में खुद मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह जैसे मुहद्दिस और अहले हदीस आलिम आए। और आपको ये बात मालूम होनी चाहिए कि अंग्रेज ने मियां नजीर हुसैन मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह को रावलपिंडी की जेल में एक साल बंद रखा था,
रावलपिंडी की जेल में एक साल कैद करके रखा था, जो यूं कहिए कि उस दौर सारे हिंदुस्तान के अहले हदीसों के इमाम थे, उन्हें अंग्रेज ने एक साल रावलपिंडी की जेल में बंद करके रखा था। और आपने काला पानी का तज़किरा सुना, अंडमान निकोबार जो उस वक्त गैर आबाद जजीरे थे, अंग्रेज ने वहां जेल बना रखी थी और काला पानी की वहशियाना सजाएं वहां दी जाती थी। ये बात याद रखना, काला पानी का तज़किरा आपने हमेशा सुना, बहुतों से सुना है, लेकिन तारीखी हकायक मुअर्रिखीन बताते हैं कि काला पानी की सजाएं जितने उलमा को मिली, तारीख बताती है कि वो सबके सब अहले हदीस थे। काला पानी की सजाएं जितने उलमा को दी गई, वो सबके सब अहले हदीस उलमा थे। वो चाहे मौलाना जाफर थानी श्री रहमतुल्लाह अली हो, मौलाना यहिया अली रहमतुल्लाह अली हो, मौलाना विलायत अली रहमतुल्लाह अली हो, सब के सब अहले हदीस उलमा थे। कितनी बड़ी शहादतें तारीख ने हमारे सिलसिले में महफूज कर रखी। और बंगाल की तारीख पढ़ो, बंगाल की तारीख बता दी है अंग्रेज ने। बंगाल एक ऐसा स्टेट है, आपको मालूम होना चाहिए, जहां के डिस्ट्रिक्ट आज भी अहले हदीस है। बंगाल में अहले हदीसों पे इतने सितम ढाए गए, मुअर्रिखीन ने और ऐनी शाहिदीन ने लिखा है कि बंगाल में, सिर्फ बंगाल में 1,00,000 से ज्यादा अहले हदीस उलमा को अंग्रेज ने फांसी पे लटकाया, 1,00,000। और उलमा अहले हदीस की लाशें जो है दरख्तों से लटकी रहती थी, उन्हें सूली देने के बाद घंटों घंटों सारा दिन ऐसे ही जो लटकाए रखता था अंग्रेज। बंगाल की तारीख इस बात की शहादत देती है। और अरबी जबान में एक शायर कहता है, वल हक मा शहीदत बिहिल आदा, सच्चाई वो है जिसको दुश्मन भी मानने पर मजबूर हो, हकीकत वो है जिसको गैर भी मानने पर मजबूर हो। ये गैर मुस्लिम मुसन्निफ कौन? हिंदुस्तान का जाना माना दानिश्वर डॉक्टर ताराचंद लिखता है। क्या लिखता है डॉक्टर ताराचंद लिखता है? लिखता है कि सच कहें तो बर्रे सगीर में तारीख हकीकी मानों में सिर्फ अहले हदीसों की है। अहले हदीस के लफ्ज़ से लिखा है डॉक्टर ताराचंद ने, सच कहें तो बर्रे सगीर में तारीख सही मानों में सिर्फ अहले हदीसों की है। यही वो वाहिद जमात है, देखो गैर मुस्लिम मुसन्निफ शहादत दे रहा, यही वो वाहिद जमात है जिसने कभी अंग्रेज से कभी कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, जिसने कभी अंग्रेज से कोई मुफाहमत नहीं की, जिसने अंग्रेज से कभी कोई मुसालात ना की। और डॉक्टर ताराचंद ये शहादत भी देता है कि ये वो जमात है, जमात अहले हदीस, जिसने हिंदुस्तान की आजादी के लिए 8,00,000 जानों की कुर्बानी पेश की, 8,00,000 जानों का नजराना पेश किया है जमात अहले हदीस ने, डॉक्टर ताराचंद की शहादत के मुताबिक। हजरात, इमामुल हिंद मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह को कौन फरामोश कर सकता है? हिंदुस्तान का पहला वजीर तालीम अहले हदीस था, हिंदुस्तान का पहला वजीर तालीम अहले हदीस था मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह। मौलाना अबुल कलाम आजाद का कलम, मौलाना अबुल कलाम आजाद की जबान, मौलाना अबुल कलाम आजाद की फिक्र, मौलाना अबुल कलाम आजाद की सोच, हिंदुस्तान की आजादी में इसका बड़ा किरदार है। मौलाना अबुल कलाम आजाद अपने मजामीन के जरिए, अपने मैगजीन अल बलाग में, अपने मैगजीन अल हिलाल में ऐसे मजामीन लिखते थे जो सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों को झिंझोड़ के, सिर्फ मुसलमान नहीं, मौलाना अबुल कलाम आजाद की तहरीरों ने यहां के हिंदुओं के अंदर आजादी का जज्बा पैदा किया। यही वजह है अंग्रेज कभी उनके मैगजीन अल बलाग को जब्त करता था, कभी उनके मैगजीन अल हिलाल को जब्त करता था। और सुभान अल्लाह, मौलाना अबुल कलाम आजाद उस हस्ती का नाम है जिसने इस मुल्क की आजादी की खातिर वैसी कीमती फिक्र रखने वाला शख्स, कीमती जबान रखने वाला शख्स, कीमती कलम रखने वाला शख्स अपनी आवाम और अपनी रियायत से कटकर जो है 15 साल से जायद का अरसा जेलों में गुजारा है। अहमद नगर का कैद खाना, अहमद नगर की जेल आज भी वो शहादत अपने पास महफूज रखती है जहां इमामुल हिंद मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह ने हिंदुस्तान की आजादी की खातिर सुभान अल्लाह अपनी जिंदगी के कीमती साल गुजारे हैं। और हजरात, उलमाए अहले हदीस की कुर्बानियों की बात करें, सादिकपुर आज पटना जिसे कहते हैं, पुराने जमाने में उसे अजीम आबाद कहते थे, पटना का एक मोहल्ला था, उसका नाम था सादिकपुर। उलमाए सादिकपुर ये सब के सब अहले हदीस उलमा थे, हिंदुस्तान इस बात को मानेगा,
उलमाए सादिकपुर ये सब के सब अहले हदीस उलमा थे और अंग्रेज की नजरों में सबसे ज्यादा खटकने वाले थे। आपको मालूम है उलमाए सादिकपुर पर ईद का दिन गुजरा, हमारी भी ईद आई, हमने ईद मनाई, नए कपड़े पहने, अच्छे पकवान पकाए, बीवी बच्चों के साथ खुशियां मनाई। अंग्रेज उलमाए सादिकपुर का इतना बड़ा दुश्मन था, आइन ईद का दिन था, अंग्रेज बुलडोजर लेकर आ गया और सादिकपुर का पूरा मोहल्ला साफ कर दिया गया, सादिकपुर का पूरा मोहल्ला साफ कर दिया गया, कोई मकान बचा ना रहा, कोई मकीन बचा ना रहा। और सुभान अल्लाह, ये पब्लिक में प्रोग्राम हो रहा है, इस पब्लिक प्रोग्राम में हम ये शहादत नकल करते हैं, हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम, हिंदुस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी, जब वो पटना गए आपको मालूम है उन्होंने क्या कहा? पंडित जवाहरलाल नेहरू की ये शहादत, हिंदुस्तान के पहले वजीर आजम की शहादत जो याद रखनी चाहिए हर शख्स को। पटना गए वो तो उन्होंने उलमाए सादिकपुर, उलमाए हदीस की कुर्बानियों को याद करते हुए वो तारीखी जुमला कहा था, उन्होंने कहा था कि अगर हिंदुस्तान की आजादी के लिए जितने लोगों ने कुर्बानियां दी हैं सबकी कुर्बानियां तराजू के एक पलड़े में रख दी जाएं, तमाम मुसलमान तमाम हिंदू सबकी कुर्बानियां तराजू के एक पलड़े में रख दी जाएं और सिर्फ उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियां तराजू के दूसरे पलड़े में रख दी जाएं तो उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियों वाला पलड़ा भारी हो जाएगा। किसकी शहादत है? हिंदुस्तान के पहले प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू की शहादत है। कितनी बड़ी शहादत है हजरत। जो असल मैसेज हम देना चाहते हैं वो क्या है? ये तो खैर कुछ नमूने हैं, कुछ हवाले हैं, कुछ प्रूफ हैं, कुछ सबूत हैं जो हमने दिए। आज मसला ये है, आज इन्हीं आले दिसों के साथ ऐसा जुल्म हो रहा है इस सरजमीन पर, आज जिन आले दिसों ने जान माल इज्जत आबरू जमीन जायदाद सब कुछ कुर्बान करके इस मुल्क को आजादी दिलाई, आज हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा शक इन्हीं आले दिसों में किया जा रहा है। आज हमारी मस्जिदें शक के दायरे में, आज हमारे मदरसे शक के दायरे में, आज हमारे उलमा शक के दायरे में, आज हमारे आइम्मा शक के दायरे में, आज हमारे नौजवान शक के दायरे में। याद रखना, अहले हदीस इदारों को शक की नजर से देखना, अहले हदीस मस्जिदों को शक की नजर से देखना, अहले हदीस उलमा की इस मुल्क के साथ वफादारी पे शक करना, ये दरअसल हिंदुस्तान की तारीखी आजादी के साथ बगावत करने की मानिंद है, हिंदुस्तान की तारीख आजादी के साथ बगावत करने की मानिंद है। इस मुल्क को हमने हमेशा अपना मुल्क समझा है, अपना मुल्क जाना है, इस मुल्क की तामीर में हमने अपना रोल अदा किया है, अपना किरदार अदा किया है। हाँ, यक्का दुक्का फर्द गलती करता है, यक्का दुक्का फर्द की गलती से पूरी जमात को इल्जाम नहीं दिया जा सकता। आज इतना बड़ा खुला जुल्म इस सरजमीन पे हो रहा है कि जिस जमात की आजादी को जवाहरलाल नेहरू इस अंदाज में खराज तहसीन पेश करते हैं कि उलमाए सादिकपुर की कुर्बानियां अगर ना होती है हिंदुस्तान आजाद ना होता, आज उसी जमात को जो शक के दायरे में रखा जा रहा है, ये बदतरीन जुल्म है और ये बदतरीन नाइंसाफी है। और हम इस प्रोग्राम के हवाले से ये मुतालबा भी करते हैं, ये डिमांड भी करते हैं, ये दरख्वास्त भी करते हैं, हिंदुस्तान की आजादी में अहले हदीसों का जो रोल रहा है उसके पेश नजर गवर्नमेंट का जो सिलेबस है, गवर्नमेंट के सिलेबस में अहले हदीसों की कुर्बानी का तज़किरा अहले हदीस के लफ्ज के साथ होना चाहिए, अहले हदीस के लफ्ज के साथ होना चाहिए गवर्नमेंट सिलेबस में, ताकि इस मुल्क का बच्चा बच्चा के मुसलमान वो इस हकीकत को जान ले कि हिंदुस्तान जो आजाद हुआ अंग्रेज की गुलामी से उसके पीछे अहले हदीस उलमा का खून है, अहले हदीस उलमा का पसीना है और अहले हदीस उलमा की जाने हैं। तो हमारा ये मुतालबा है, हमारी ये डिमांड है और हमारी ये दरख्वास्त है कि गवर्नमेंट के सिलेबस में और निसाब तालीम की किताबों में इस बात की सराहत होनी चाहिए कि हिंदुस्तान की आजादी में मुसलमानों के रोल को मुसलमानों का रोल नाकाबिले फरामोश है। इसी तरह से खुसूस के साथ जमात अहले हदीस का रोल। और हजरात, इस वक्त हिंदुस्तान में आजादी की के जो मकासिद थे, आजादी के मकासिद के खिलाफ जो बगावत इस वक्त हो रही है वो क्या है? फिरका परस्ती का जहन। ये एक जहन हमारे मुल्क में पनप रहा है। कौन सा जहन? हिंदू मुस्लिम में मुनाफरत, फिरका परस्ती। फिरका परस्ती का जो जहन, बाद सियासी पार्टियां जो फिरका परस्ती को अपना एजेंडा बना के आगे बढ़ रही हैं, ये दरअसल अंग्रेज की जहनीयत की जहनी गुलामी में शिकार है। अंग्रेज का उसूल था डिवाइड एंड रूल,
अंग्रेज का उसूल था डिवाइड एंड रूल, आज बहुत सियासी पार्टियां उसी उसूल को अपना रही हैं, मुसलमान और हिंदू में मुनाफरत का जज्बा पैदा करके, दुश्मनी का माहौल पैदा करके अपनी सियासी दुकान चमकाने की कोशिश कर रही है। ये पार्टियां हकीकत में अंग्रेज की जहनी गुलामी में मुब्तला है। हम सीरत रसूल के हवाले से, सुन्नत रसूल के हवाले से ये मैसेज देना चाहते हैं, इस्लाम कुरान और हदीस शिर्क और तौहीद के सिलसिले में कॉम्प्रोमाइज का कायल नहीं। इस्लाम कभी शिर्क से कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, कुफर से कॉम्प्रोमाइज नहीं करता इस्लाम। शिर्क गलत है, तौहीद बरहक है, कुफर गलत है, इस्लाम बरहक है। लेकिन इस्लाम यह जरूर कहता है कि तुम जहां बसते हो वहां तुम्हारे साथ दूसरे मजाहिब के लोग अगर बसने वाले हैं, उनके साथ मिलकर जिंदगी को पीसफुल बनाने की कोशिश करो, जिंदगी को पुरअमन बनाने की कोशिश करो। यह मैसेज इस्लाम देता है। आप सीरत रसूल पढ़ो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना गए, क्या किया मदीना जाने के बाद? मदीना जाने के बाद सबसे पहले जो तीन काम किए उसमें तीसरा काम क्या था? मदीने में यहूदी रहते थे, यहूदी बदतरीन कौम है वो, गलीस कौम है वो यहूदी, लेकिन उसके बावजूद मदीने की जिंदगी को पीसफुल लाइफ बनाने के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों के साथ मुआहदा किया, यहूदियों के साथ अहदो पैमान किया, कौलो करार हुआ कि हम और तुम दोनों मिलकर यहां की जिंदगी को पुरअमन बनाएंगे। यहूदियों का दुश्मन मुसलमानों का दुश्मन, मुसलमानों का दुश्मन यहूदियों का दुश्मन। देखो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने की जिंदगी को पुरअमन बनाने के लिए यहूदियों के साथ मुफाहमत की। तो लिहाजा हम भी इसी अमन वाली जिंदगी के कायल हैं, चैन वाली जिंदगी के कायल हैं। हम कहते हैं शिर्क से मुफाहमत नहीं हो सकती, कुफर से कोई कॉम्प्रोमाइज हो नहीं सकता, लेकिन जिंदगी को पीसफुल बनाने के लिए जो मुख्तलिफ मजाहिब के लोग मौजूद हैं उनके साथ मुआहदा और उनके साथ सुभान अल्लाह अहद पैमान की पासदारी के साथ जिंदगी गुजारना, ये जो है इस्लाम का पैगाम है। बहरहाल गुफ्तगू बहुत तवील हो चुकी, मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि रब्बुल आलमीन हमें और आपको और अल्लाह ताला यहाँ की आवाम को, यहाँ के हुक्मरानों को, यहाँ की हुकूमतों को ये तौफीक दे कि वो इस हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए उलमा अहले हदीस की दी गई कुर्बानों को समझ सकें, और अल्लाह ताला हमारे जो बेगुनाह नौजवान पकड़े जा रहे हैं, जकड़े जा रहे हैं बेगुनाह नौजवान, अल्लाह ताला उन्हें अपने जुल्म सितम की चक्की से अल्लाह ताला अपने फजल करम से बचाए और छुड़ाए, अल्लाह करे। आमीन। وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين।